Hello guys, and this is the rarest circle ever. हर एक जगह पे, पूरे जगह पे सिर्फ और सिर्फ आपको घर ही दिखेंगे और कुछ भी नहीं है यहाँ। देखिए ये एक पहाड़ है, यहाँ से भी लगता है शूट करने वाला है। अगर यहाँ हमने चिकन कर लिया मतलब तो भाई मजा आ जाएगी। कुछ दिख तो नहीं रहा है मेरे को। देखिए छोटी बाहर है भाई। Oh my gosh, we have the chicken. Seven kills. Oh my gosh. So guys, I'll see you guys later.